Hello guys, hi, what's up? And yeah, I know it's been a long time that I had shot a video, and since December I guess I hadn't made any video. So जब से विंटर स्टार्ट हुए एक्चुअली मन ही नहीं कर रहा है कुछ करने का या कोई वीडियो अपलोड करने का। सीधा बस ये है कि एक रूटीन सा बन गया है, ब्रेकफास्ट किया उसके बाद धूप में बैठ गए, फिर इतनी लेजी मतलब बंदा हो जाता है कि बस बैठे रहो कुछ मत करो। सो इसीलिए शायद मैं कर नहीं पाई कोई वीडियो शूट। एंड अब सोचा कि करना चाहिए क्योंकि सबने कहा कि एक्चुअली काफ़ी देर से वीडियो नहीं आ रही है, कोई कर ले वीडियो। सो आई थॉट यस करेंगे। एंड सो आज की वीडियो इज़ अबाउट chocolate cake, which will be a microwave chocolate cake in 7 minutes. So I'll be doing this video with my mother-in-law, and we'll be making a cake, chocolate cake for you, and I'll let you know about all the ingredients कि उसमें क्या क्या डलेगा, कैसा है, and मतलब जो भी उसका प्रोसीजर है करने का और कितने टाइम लगना है और क्या इंग्रेडिएंट्स यूज़ होने हैं, तो सब कुछ I'll let you know in the description box। एंड कितनी क्वांटिटी लेनी है किस चीज़ की, व्हाट इज़ द अमाउंट ऑफ एवरीथिंग, एंड सब बताऊंगी। एंड या बाकी आप बताइए कैसे हैं आप सब, एंड क्या चल रहा है, हाउ आर स्पेंडिंग योर विंटर्स, और न्यू ईयर के क्या प्लान्स हैं। एंड मेरा तो अभी कोई प्लान नहीं है, बट या नेक्स्ट ईयर वी आर प्लानिंग अ हॉलीडे, सो मे बी होपफुली विल गो दिस टाइम, क्योंकि हम प्लान काफ़ी देर से कर रहे हैं बट वो हो नहीं पा रहा। सो अब बताइए प्लीज़ कमेंट बिलो आपके क्या क्या प्लान्स हैं न्यू ईयर के, और आपके विंटर्स कैसे जा रहे हैं। एंड या एंड हैप्पी न्यू ईयर इन एडवांस टू ऑल ऑफ यू, टू योर फैमिलीज, टू योर लव्ड वंस, everyone. May 2017 be the best year of your lives and many more years to come. And so now we start baking the cake actually। मैं सारे इंग्रेडिएंट्स ले आई हूँ, सारा कर लिया है सेटअप, एंड जस्ट शूट करना है। सो ओके स्टार्ट करते हैं, बाय, सी यू देन। 1 कप मैदा, हाफ कप मैदा, हाफ कप मैदा, हाफ कप शुगर, एक एग, हाफ टेबल स्पून बेकिंग पाउडर, वन-4 टेबल स्पून सॉल्ट, चुटकी भर होता है। ऑयल रह गया, ऑयल कितना, और उसकी जगह हम वो डाल रहे हैं ना, बटर की जगह, या बटर ही डाल दो, फिर वो पिघलाना पड़ेगा। ऑयल डाल दो। कितना ऑयल, टू टेबल स्पून। हाफ कप मैदा, हाफ कप शुगर, 2 टेबल स्पून कोको पाउडर, 1 टेबल स्पून, 1/4 नमक, बेकिंग पाउडर, हाँ बेकिंग पाउडर था, बेकिंग पाउडर हाफ is चम्मच, हाफ टी स्पून हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर, 2 टेबल स्पून Vegetable ऑयल, 2 टेबल स्पून मिल्क, 1 एग, 1 टेबल स्पून वनीला। ओके, वी हैव वनीला एक्सट्रैक्ट 1 टेबल स्पून, ठीक है।
So we are mixing मैदा, then ये क्या है? शुगर, मैदा, सॉल्ट, इसको ऐसे ही कर दो। मैदा, शुगर, मैदा, 1/4 सॉल्ट और कोको पाउडर, 2 टेबलस्पून कोको पाउडर। अब इसको मिक्स करना है बस। हाँ जी, इसको मिक्स करना है। बेकिंग सोडा नहीं डालना बाद में। छानने से इक्वल हो जाएगा बेटा। छानना जरूरी है। इसमें गाठे से है। अब क्या डालना है? अब इसमें एग डालना है। एक एग हाँ जी। मिक्स करना है? नहीं, अभी फिर इसमें वो डाल दो, ऑयल। Then we have to add milk. And vanilla extract, 1 tablespoon. Now mix it. जब तक ये कंबाइन नहीं हो जाता है, इसको पूरी अच्छे तरह से मिक्स करना है। खुशबू आने लगी वनीला एक्सट्रैक्ट की। बेकिंग कब डालेगा? हाँ जी, बेकिंग सोडा रह गया ना? हाँ कोई बात नहीं। शुगर मुझे ज़्यादा लग रहा है। Now for the sauce we are taking 1/2 cup sugar and then 2 tablespoon of cocoa powder. Two tablespoon. गर्म पानी कितना? 75 ml। 75 ml कितना होता? इसमें डाल दूँ? इसमें डाल दो। लेसी बनानी है ये सॉस। हाँ। अब फोक लेके इसके अंदर तक प्रिक करना है ताकि सॉस अंदर तक ट्रेवल कर जाए पूरी। पाँच मिनट लगा देते हैं, देख लेंगे बीच में। ठीक। केक मेरा हो गया। So this is our cake which is ready. It won't be a very good looking cake but it would be very good in taste, I guess. चोको लावा केक लग रहा है ये पूरा। मस्त है, वैसे टेस्टी है पर मीठा ज़्यादा है। मीठा थोड़ा सा ज़्यादा हो गया। मे बी हाँ ना, ज़्यादा ही बता रखा है एक्चुअली। So how was the cake?
मस्त। कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस केक बनाने में? अच्छा। अच्छा, चोको लावा केक बनाई एक्चुअली। बट ठीक है, खा के देखते हैं। शायद चीनी थोड़ी सी ज़्यादा होगी हो, सो आप थोड़ा कम कर सकते हो। और इसमें और क्या था हम कह रहे हैं मम्मा कि हाँ, चॉकलेट सॉस नहीं भी डालोगे तो भी चलेगा, एक अच्छी ब्राउनी बन जाएगी। और एक और चीज़ थी, एंड इसको माइक्रोवेव सिर्फ 3 मिनट किया मतलब करना, 3 मिनट से ज़्यादा मत करना, नहीं तो हार्ड भी हो सकता है और ख़राब भी हो सकता है। सो 3 मिनट काफ़ी इनफ है अगर आपका माइक्रोवेव 1100 वॉट्स का है तो, नहीं तो 900 का है तो भी चल सकता है। ठीक है, ओके देन, बाय बाय। तो गाइस, केक बहुत अच्छा बना है, टेस्टी है, शक्ल पे मत जाना, खाने में बहुत अच्छा। और माइक्रोवेव 3 मिनट से करना, ज़्यादा मत करना। ऑयल थोड़ा आप ज़्यादा डाल सकते हैं। मैं सारे जो भी प्रोडक्ट जो भी यूज़ किया है, सारे इंग्रेडिएंट्स सब कुछ मैं उसमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूँगी, कितनी क्वांटिटी किसकी ली है। सो डोंट गेट कन्फ्यूज, उससे देख के आप अच्छे से बना सकते हैं। और इसको किसी भी तरह जो भी आप चाहें गार्निश कर सकते हैं अपने तरीके से। और शुगर अपने उसके अकॉर्डिंगली डाल सकते हैं जितनी आप खाना चाहते हैं। एंड या सो दिस वॉज माई 7 मिनट माइक्रोवेव चॉकलेट केक। शक्ल पे मत जाना, बार बार बोल रही हूँ, खा के देखना, बहुत टेस्टी यमी है। जस्ट लाइक दैट चोको लावा केक जो हम खाते हैं, बिल्कुल वैसा है। ओके, सो ओके देन, बाय बाय and see you in my next video. Bye bye. And yeah, please do the hit the like button if you liked my video and if you liked my recipe, my chocolate. Okay, till then, bye bye. Take care, be good.